हेलो गाइस, जो हम आप लोगों को दिखा नहीं पाए इसके लिए मेरे को ऊपर आना पड़ा। यही है दिलसुख नगर का नज़ारा, आप लोग एंजॉय कर सकते हैं देख के, जो कि बहुत अच्छा है। और यहाँ का जो एक बात है बहुत ख़ास है, यहाँ बहुत ऊपर आने के बाद एकदम ठंडी ठंडी हवा चलता है, एकदम प्यारा लगता है। आप लोग देख सकते हैं नज़ारा, जो कि यही है हमारा टैंक जो 1000 लीटर का है। यहाँ पे बैठेगा, अभी पूरा काम फाइनल नहीं हुआ है, इसके लिए हम नहीं दिखा सकते, जब होगा तब दिखाएंगे। वो जल्दी आप लोगों को वो ब्लॉग देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। यही नज़ारा है और यही बिल्डिंग में हम लोग काम कर रहे हैं। आजू बाजू में बहुत खूबसूरत नज़ारा है, एकदम शांत माहौल है, जो कि एकदम देखने को बेहतर लगता है। और जो ये जो है ना, ये हमारे दानिश है, हमारा दानिश भाई, जो कि मिस्त्री है हमारे, हम इनका हेल्पर समझे। ये देखिए नज़ारा है। और दूसरे ब्लॉग में आप लोगों को कुछ अच्छा दिखाने का कोशिश करेंगे, जो कि कुछ अच्छा ही रहेगा। शुक्रिया भाई।